हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने नाम की रिंगटोन कैसे जनरेट करें। जी हाँ दोस्तों, बिना एप्लीकेशन डाउनलोड किए आप लोग अपने नाम की रिंगटोन खुद बना सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। मैंने बहुत से लोगों को देखा है अपने नाम की लोग रिंगटोन डाउनलोड कर लेते हैं कोई सी साइट से। बड़ी मुश्किल होती है लोग डाउनलोड करने में। जब डाउनलोड करने के बाद वो लोग देखते हैं रिंगटोन, तो गाइस उसका साउंड जो क्वालिटी होती है बहुत ही बेकार होती है और सुनने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊँगा आप लोग अपने हिसाब से रिंगटोन को बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बिना एप्लीकेशन के आप लोग अपने हिसाब से रिंगटोन बना सकते हो। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, नहीं तो आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम लोग चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं ना, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है। ठीक है, जो मैंने वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, जब आप उस पर टच करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये मेरी एक साइट खुल गई है, प्रो केरला। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये प्रो केरला साइट खुल दी है मैंने। तो जब आप लोग खोलोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आता है रिंगटोन्स, उसका सेकंड वाला आता है आपका नेम रिंगटोन्स। ठीक है गाइस, आप लोग देख सकते हो ये नेम रिंगटोन्स का आ रहा है। तो आप लोग सिंपली इस पर प्रेस करना है, नेम रिंगटोन्स पर आप लोग को टच कर देना है। जब आप लोग टच करोगे ना गाइस, तो यहाँ पे हल्का सा स्क्रॉल करना है, आप लोग को ऊपर को आना है। जब ऊपर आएंगे तो आप लोग को गाइस देख सकते हो यहाँ पे एंटर योर नेम डालने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम डालने के लिए क्या आएगा, तो मेरा नाम शोएब खान है। तो गाइस मैं यहाँ पे अपना नाम डाल दूँगा, शोएब खान। और यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आता है गाइस, हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। ठीक है, जब आप लोग नेक्स्ट करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप लोग देख सकते हो आपकी जो वो रिंगटोन थी वो प्रिपेयरिंग हो रही है। देखिए गाइस, ये प्रिपेयर हो चुकी है। अब मैं आप लोगों को सुनाऊंगा तो गाइस इसमें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा अभी, जैसे कि मैं आपको सुनाता हूँ। देखिए, Shoaib Khan, you have a call. तो गाइज़ आप लोगों ने सुना, देखिए बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। तो गाइज़ अब मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप लोग इसे खुद की ओन मेक क्रिएट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे थर्ड वाला जो ऑप्शन आता है, कस्टमाइज दिस रिंगटोन। तो गाइज़ आप लोग यहाँ पे सिंपल क्या करना है, इस पर प्रेस कर देना थर्ड वाले ऑप्शन पे। और यहाँ पे इसमें 3 ऑप्शन मिल जाते हैं हमें। सबसे पहला ऑप्शन मिलता है एंटर योर नेम, यानी कि अपना नाम डालने के लिए। दूसरा ऑप्शन मिल जाता है हमें चूज़ टेक्स्ट मैसेज, मतलब जब कॉल आएगा तो क्या बोलना चाहिए, चूज़ टेक्स्ट मैसेज। ठीक है, दूसरा ऑप्शन ये है। और तीसरा ऑप्शन मिलता है हमें सेलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक, जो बैकग्राउंड में म्यूजिक कौन सा बजेगा। तो गाइज़ आप लोग यहाँ पे सिंपल क्या करना है, पहला ऑप्शन में अपना नाम डाल देना है, जिसके नाम की रिंगटोन बननी है वो नाम डालना है यहाँ पे। और सेकंड ऑप्शन में गाइस आप लोग को यहाँ पे देखिए गाइस, जब आप उस पर टच करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं आप लोगों को 4-5। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, पहला ऑप्शन है प्लीज़ पिक अप द कॉल, यानी जब कॉल आएगा बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ, जो भी लेडीज़ बोलती है उसमें बोलेगी प्लीज़ पिक अप द कॉल, फिर आपका जो भी नाम है वो। ठीक है, इस पर दूसरा समवन इज कॉलिंग यू। फिर तीसरा ऑप्शन दिया यू हैव अ कॉल, जो अभी लगा हुआ था आप लोगों ने सुना। और फिर चौथा ऑप्शन है यू जस्ट रिसीव अ टेक्स्ट मैसेज। गाइस अगर आप लोगों को इन चारों में से कोई भी पसंद नहीं आता तो आप लोगों को सिंपल क्या करना है, ये 5वां ऑप्शन दिया ऐड योर कस्टम मैसेज। तो आप लोग यहाँ पे गाइस खुद कस्टम मैसेज पर जा करके आप लोग यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हो जो आप लोग बुलवाना चाहते हो। कि जैसे कि मैंने बोला आपका कॉल आ रहा है, मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया गाइस। ठीक है, आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप लोग स्क्रॉल करोगे तो तीसरा ऑप्शन मिल जाता है सेलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक। तो आप लोग इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक सेलेक्ट कर सकते हो गाइस। तो मुझे इनमें सबसे अच्छा पसंद आया जो आईफोन का। ठीक है, तो मैं आईफोन की रिंगटोन बना के दिखाता हूँ आपको। तो मैं इस पर कर दूंगा प्रेस। तो गाइस जब आप इस पर प्रेस करोगे तो सबसे नीचे ऑप्शन आता है यहाँ पे मेक रिंगटोन। तो गाइस जब आप लोग यहाँ पर टच करोगे तो आपकी रिंगटोन तैयार हो जाएगी। देखिए जनरेट हो रहा है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर देखिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा, प्रिपेयरिंग रिंगटोन हो रहा है। तो गाइस मैं आप लोगों को सुनाता हूँ, प्रिपेयर हो चुका है और कितना बढ़िया लगेगा गाइस। देखिए आप लोग खुद का बनाओगे अपने नाम से। Shoaib Khan, आपका कॉलर हाँ है। तो जैसे ही गाइस आप लोगों ने सुना, देखिए आईफोन की रिंगटोन के साथ एक लेडीज़ मेरा नाम लेती है गाइस। इतना बढ़िया लग रहा है, इतना खूबसूरत लग रहा है रिंगटोन में गाइस। देखा आप लोगों ने, आप लोगों ने खुद की रिंगटोन बनाई। तो गाइस बहुत ही बढ़िया है। आप लोग अब यहाँ पे आती है दिक्कत डाउनलोड करने की। अगर आप लोगों को डाउनलोड करना नहीं आता गाइस तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन आता है फर्स्ट वाला डाउनलोड MP3, ये एंड्रॉइड यूज़र के लिए गाइस। और सेकंड वाला ऑप्शन आता है डाउनलोड M4A, तो ये आईफोन वाले के लिए गाइस। ठीक है, तो मेरा फ़ोन तो एंड्रॉइड है, तो गाइस मैं सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर टच कर दूँगा। यहाँ पर जब आप लोग टच करोगे तो आपका ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जब आप लोग ओपन करोगे तो आपकी रिंगटोन चालू हो जाएगी, जैसे कि आप लोग देख Shoaib सकते हो। Khan, आपका कॉलर। ठीक है गाइस, तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। और गाइस अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइस चलिए चलते मिलते हैं अगली वीडियो में।